ये है बच्चों ईगल यानी चील। ये बहुत ऊंचा उड़ सकता है और इसकी नजर बहुत तेज होती है। ये है बच्चों पेंगुइन। ये ठंडे इलाकों में रहने वाला पक्षी है जो उड़ नहीं सकता लेकिन बहुत अच्छी तरह चलता और तैरता है। ये है बच्चों ऑस्ट्रिच। ये दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है लेकिन उड़ नहीं सकता। ये अफ्रीका में पाया जाता है और बहुत तेज दौड़ता है। ये है बच्चों आउल यानी उल्लू। ये रात में देखने वाला पक्षी है जिसकी बड़ी बड़ी गोल आंखें होती हैं। ये है बच्चों किंगफिशर, जिसे हिंदी में राम चिरैया कहते हैं। ये पानी के पास रहता है और मछलियां पकड़ता है। ये है बच्चों पिजन यानी कबूतर। ये शहर की इमारतों और घरों की छतों पर बहुत मिलता है। ये है बच्चों वुडपेकर, जिसे हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। ये पेड़ की तने पर चोंच से ठक ठक करके घर बनाता है। ये है बच्चों फ्लेमिंगो। ये गुलाबी रंग का सुंदर पक्षी होता है जिसके लंबे लंबे पैर होते हैं। ये है बच्चों डक यानी बतख। ये पानी में तैरती है और क्वैक क्वैक आवाज करती है। ये है बच्चों स्वान यानी हंस। ये सफेद सुंदर और पानी में तैरने वाला पक्षी है। ये है बच्चों सीगल। ये समुद्र के पास मिलने वाला पक्षी है जो मछलियां खाता है। ये है बच्चों पीकॉक फेजेंट। ये मोर जैसा दिखने वाला सुंदर पक्षी होता है और जंगलों में मिलता है। ये है बच्चों पैरेट यानी तोता। ये हरा प्यारा पक्षी इंसानों की आवाज की नकल भी कर सकता है। ये है बच्चों वल्चर यानी गिद्ध। ये मरे हुए जानवरों को खाकर प्रकृति की सफाई करता है। ये है बच्चों मकाओ। ये रंग बिरंगा बड़ा तोता होता है जो अमेज़न के जंगलों में पाया जाता है। और ये है बच्चों क्रेन यानी सारस। ये लंबे पैरों वाला पानी में चलने वाला सुंदर पक्षी है। ये है बच्चों हमिंगबर्ड। ये दुनिया के सबसे छोटे पक्षियों में से एक है। ये फूलों का रस पीता है और हवा में एक ही जगह रुक सकता है, जैसे कोई छोटा हेलीकॉप्टर। ये है बच्चों स्पैरो, जिसे हिंदी में गौरैया कहते हैं। ये प्यारी सी चिड़िया घरों के पास पेड़ों और पार्कों में मिलती है। ये है बच्चों पीकॉक, जिसे हिंदी में मोर कहते हैं। ये भारत का राष्ट्रीय पक्षी है और बारिश में पंख फैलाकर नाचता है। ये है बच्चों क्रो यानी कौवा। ये काला, स्मार्ट और हर जगह मिलने वाला पक्षी है। वाह बच्चों, आज आपने सीखे 20 अलग अलग बर्ड्स के नाम, उनकी आदतें और मजेदार बातें। सीखना हमेशा मजेदार होता है, बस जिज्ञासा जिंदा रखो। मिलते हैं अगली वीडियो में टाइनी ट्यूटर्स के साथ, जहां सीखना है आसान और मजेदार।